बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मिशीज़ नानो किचन में सबको खुश आमदीद। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। आज की मेरी रेसिपी है एप्पल पाई स्नैक्स। बहुत आसान सी रेसिपी है। आएँ पहले दुआ कर लेते हैं। या रब्बे जलील, या पाक परवरदिगार आलम, हर मोमिन मुसलमान अपने हबीब के हर उम्मती की दिल की मुरादों को पूरा करना। या अल्लाह पाक बीमारियों से बचाना। या अल्लाह पाक मोहताजी से बचाना। या अल्लाह हमारे बच्चों को लायक रखना, फर्मा बरदार रखना। या अल्लाह पाक जो बच्चे बच्चियां रिश्तों के इंतज़ार में बैठे हैं उन्हें अच्छे जोड़ नसीब करना। या अल्लाह पाक हर किसी के माँ बाप को सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी अता करना। या अल्लाह हमारे बच्चों को सेहत कामला आजला अता फरमाना। आमीन या रब्बिल आलमीन। ये 1 कप मैदा है जिसे मैंने छान लिया है, और 1 टेबल स्पून ऑयल है जो इसमें मैंने डाला है, और 1 चुटकी मैं इसमें नमक डालूँगी। ये मैंने डो के लिए तैयार करना है, जो मैं एप्पल पाई स्नैक्स बनाऊँगी उसके लिए। 1 कप पानी है, लेकिन मैं आपके सामने थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालूँगी, और एक सख्त सी डो तैयार करूँगी, क्योंकि स्नैक्स के लिए नरम सी डो नहीं बनानी। ये देखें, पहले मैंने ऑयल को इस मैदे में बहुत अच्छी तरह मिक्स किया है, और मुट्ठी बना के देखी है कि वो जुड़ रहा है, तो इसका मतलब है कि ये सारा इसमें मिक्स हो गया है। अब मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी डालूँगी। आपने भी पानी का जो रेशो है वो बहुत ख़याल से डालना है, क्योंकि इसको नरम नहीं गूंदना, सख्त सी एक डो गूंदनी है। तो ये देखें, और इस तरह सख्त हाथ लगाना है। तो थोड़ा थोड़ा सा हाथ में पानी लें और डालें। कप के साथ उस बर्तन में पानी ना डालें, पानी ज़्यादा डल जाएगा और फिर डो जो है वो अच्छी तैयार नहीं होगी। तो ये मैं इस तरह अच्छी तरह गूंद के इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट दूंगी, और फिर उसके बाद फिर दोबारा से इसे थोड़ा सा गूंदूंगी। तो ये भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि मैदा जो है उसको थोड़ा रेस्ट दें, तो फिर स्नैक्स और जो कुछ बनाना हो, जैसे हम समोसे बनाते हैं और चीज़ों के लिए भी, तो वो मैदा फिर अच्छी तरह जो चीज़ बनानी होती है उसकी शेप जो है वो हम अच्छी तरह बना सकते हैं। ये एक बड़े साइज़ का सेब है जिसे मैंने श्रेड कर लिया है, और इसे मैंने फ्राइंग पैन में अब डाला है। अब मैं तकरीबन 2 टेबल स्पून चीनी इसमें डालूँगी। अगर आपने वो सेब यूज़ करना है जो थोड़ा सा खट्टा हो, तो फिर आप जो चीनी का रेशो है वो थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं। मेरा जो एप्पल है ये काफ़ी मीठा था, लेकिन क्योंकि एप्पल पाई आपको पता है कि बहुत मीठे बनते हैं, तो इस वजह से चीनी तो मस्ट है कि हमने डालनी है। ये 2 टेबल स्पून भर के मैंने इसमें डाली है, और इसको मैंने ये देखें, अब ये कलर चेंज होने तक हमने जो है थोड़ा सा पकाना है। चीनी ने थोड़ा सा अपना पानी निकाला था, तो वो मैंने खुश्क कर लिया है। तो खुश्क करने के बाद मैं इसे थोड़ा सा ठंडा करूँगी। तो ये देखें, कोई मुश्किल नहीं है, बहुत आसान से स्नैक्स हैं। और आपको पता है कि एप्पल पाई जब भी बनाते हैं तो कहते हैं पहले उसे बेक करें और फिर ये करें वो करें, तो ये मैंने फ्राई करने हैं। बहुत आसान है और बहुत टेस्टी। आप यकीन माने कि बच्चे, क्योंकि जो होते हैं वो मीठे से शुरू करते हैं, नमकीन चीज़ तो बच्चों को इतनी जल्दी पसंद भी नहीं आती। तो ये बच्चों के लिए बहुत ज़बरदस्त हैं। लंच में भी दे सकते हैं, लंच बॉक्स में डाल के स्कूल के लिए भी दे सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त है। और अब ये देखें, ये मैंने ठंडा कर लिया है, और इसमें मैं 1 टेबल स्पून भर के एप्पल जैम डालूँगी। अगर आप इसी तरह स्ट्रॉबेरी के साथ भी बना सकते हैं और फिर जैम डालें या एसेंस डाल दें। तो मेरे पास क्योंकि एप्पल एसेंस नहीं था, तो मैंने इसमें जैम डाला है, तो इसका जो टेस्ट है वो और ज़्यादा अच्छा हो जाता है इस तरह। तो ये देखें, अब जो मैदा मैंने एक डो बना के रखी थी, उसको मैं थोड़ा सा फिर दोबारा हाथों के साथ इसको इस तरह मैं गूंद लूँगी थोड़ा सा। ये देखें, और अब इसको मैं 4 हिस्सों में डिवाइड करूँगी। वो मैं आपको बताती हूँ किस लिए। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं, अगर 2 कप के हिसाब से बनाएंगे, तो जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वो आप डबल करेंगे। तो मैंने क्योंकि जितने बनाने हैं आज बच्चों के लिए, बल्कि अपना भी बहुत दिल कर रहा था कि हम एप्पल पाई स्नैक्स बनाएं, तो मैंने ये 1 कप मैदा लिया है। आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब देखें, मैंने इसे 4 हिस्सों में डिवाइड कर दिया है, और इस तरह पेड़े बना के अब मैं रखूँगी, और फिर इसे मैं बेल के आपको दिखाती हूँ, और फिर इसकी कटिंग करके भी दिखाती हूँ।
बहुत आसान है। जो बच्चियां नया नया सीख रही हैं, तो क्योंकि बच्चियों को ज़्यादा शौक़ होता है कि स्नैक्स बनाएं और घर में किसी को बना के दें, तो ये बहुत आसान है क्योंकि ये फ्राई हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता, बहुत आसानी से तैयार हो जाते हैं और बहुत मज़े के होते हैं। आप चाय के साथ भी ले सकते हैं, वैसे भी अगर आप खाना चाहते हैं तो वैसे भी ये बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर चाय के साथ सर्व करना चाहते हैं तो फिर भी माशाल्लाह बहुत अच्छे लगेंगे। तो इस तरह मैं ये देखें रोटी की तरह मैं बेल लूँगी और फिर मैं इसकी कटिंग करूँगी। आपके सामने ही सब कुछ मैं कर रही हूँ, तो घबराने की कोई बात नहीं है, बहुत आसानी से तैयार हो जाते हैं। और बैठे बैठे अगर किसी मीठा खाने के लिए दिल हो तो आप ये बनाएं, क्योंकि मीठे का मीठा ही है और स्नैक्स का स्नैक्स है, तो बहुत ज़बरदस्त लगते हैं। ये देखें एक मैंने बेल लिए और मैं इसको आपके सामने ही कटिंग करके मैं दिखा रही हूँ, क्योंकि मैंने इसके अंदर एप्पल रखना है तो इसकी कटिंग भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये रोटी की तरह बेला है और अब मैंने इसे चौकोर बना लिया है। अब दूसरा भी इसी तरह कर लूँगी। और ये देखें अब मैं इतना सा वो जो एप्पल का बैटर है वो मैं इसमें इस तरह रखूँगी। और अगर आप बड़े साइज़ की ये बेल लें तो आप ज़्यादा भी रख सकते हैं, क्योंकि मैंने इतनी ही बेली है। और ये भी देख लें कि ये कितनी है और कितनी बारीक मैंने वो की है। आसानी से तैयार होने वाला स्नैक है और अल्लाह ताला हर किसी के दस्तरखान को कुशादा रखे। और बाज़ ऐसे लोग होते हैं जो इन नेमतों से महरूम होते हैं, अल्लाह ताला उन्हें अपने ख़जानों से नवाजे, क्योंकि इंसानों के देने से कोई भी जो है वो मुकम्मल नहीं हो सकता जब तक अल्लाह ताला की नवाजिशें ना हो। और मेरा मानना है कि आप दुआओं का सिलसिला कभी ना रोका करें, क्योंकि अल्लाह ताला ने ख़ुद इरशाद फरमाया है कि मैं दुआओं से तकदीरों को बदलता हूँ। तो मेरा तो बहुत पक्का ईमान है इस बात पे कि वाकई अल्लाह ताला दुआओं से तकदीरों को बदल देता है। तो जो मुश्किल हालात होते हैं उस पे सब्र करें और अल्लाह ताला से दुआ का रिश्ता कभी ना तोड़ें, कभी मायूस ना हो, क्योंकि वो एक ऐसी हस्ती है जो आपकी मायूसी को पसंद नहीं करती। और आप यकीन मानें कि अगर कोई तकलीफ़ है, कोई मुसीबत है, अगर उसमें आप सिर्फ़ ये कह दें कि या अल्लाह मैं तेरी दी हुई इस आजमाइश पे मुतमईन हूँ और अच्छे दिनों का इंतज़ार है मुझे, और मुझे उम्मीद है कि तू मेरे वो दिन ज़रूर बदलेगा, तो आप यकीन माने कि अल्लाह ताला वो दिन ज़रूर बदल देता है। हमने ख़ुद अपनी आँखों से देखा है फ़कीरों को बादशाह और बादशाहों को फ़कीर होते हुए। तो आप इस बात पे मुकम्मल, मैं कहती हूँ कि कामिल यकीन रखें कि अल्लाह ताला तकदीरों को बदलता है, और वो भी दुआओं से। दुआओं का रिश्ता अल्लाह ताला से कभी ना ख़त्म कीजिएगा। हमेशा खाना बनाते वक्त और बच्चों के साथ बैठते हुए आप दुआ ज़रूर करें। दुआ मांगने के लिए आप ज़रूरी नहीं है कि जाए नमाज पे ही बैठें। अल्लाह ताला हमारी शहरग से ज़्यादा करीब है, तो इसलिए आप कोशिश करें कि जब भी बैठें तो इधर उधर की दुनिया की बातों करने से बेहतर है कि आप दुआएं मांगें। तो ये देखें, ये मैंने इस तरह कर लिया है, आपके सामने ही है, और इसको मैं बो की शक्ल में बनाऊंगी। आप जो है वो गोल भी बना सकते हैं, अगर किसी बॉटल का कैप ले लें और गोल करके इसकी शेप भी बना सकते हैं। तो ये देखें, मैं आपके सामने इसे फ्राई करूंगी और बहुत ज़बरदस्त से स्नैक तैयार हो जाएंगे। आप बनाएं और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें, क्योंकि जब मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ, अगर कोई कहता है कि हमने ये चीज़ बनाई है, बहुत ज़बरदस्त बनी है, तो यकीन माने मुझे बहुत खुशी होती है। और मुझे ऐसा लगता है कि जो मैं मेहनत करती हूँ, जो मैं चीज़ें आपको बताती हूँ, तो उसका मुझे सिला मिल गया है। तो ये देखें, ये तैयार है और इसके ऊपर मैंने जो शुगर थी वो बारीक करके रखी थी और ये मैंने इसके ऊपर डाल दी है। तो अगर आपको इस तरह पसंद नहीं है तो आप बेशक ना डालें, लेकिन मुझे पसंद है इसलिए मैंने डाली है। उम्मीद है मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।